मिस्टर राशिद साहब, आपका फ़ोन बज रहा है। राशिद जी, हमारी माता रानी की कृपा से आपके चाहने वाले कॉल कर रहे हैं आपको। हेलो मिस्टर राशिद भाई, माता दुर्गा की कृपा से आपके बेस्ट फ्रेंड कॉल किए हैं आपको। हेलो मिस्टर, प्लीज पिक अप द कॉल। राशिद जी, अपना फ़ोन उठाइए, नहीं तो फ़ोन कट जाएगा। योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट। आपका फ़ोन बहुत देर से बज रहा है।